हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एग्रीकल्चर की दुनिया में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है, 1 ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? हाउ मच एनर्जी इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम 1 ग्राम फैट? तो दोस्तों, इसका सही आंसर है 9.2 कैलोरी, 9.2 कैलोरी। दोस्तों, दूसरा प्रश्न है कि 1 ग्राम लैक्टोज से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? हाउ मच एनर्जी इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम 1 ग्राम लैक्टोज? तो दोस्तों, इसका सही आंसर है 4 ग्राम लैक्टो कैलोरी। दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न की जुगाली करने वाले पशुओं के रुमेन में उपस्थित सूक्ष्म जीव कौन सा एंजाइम उत्पन्न करते हैं? तो दोस्तों, इसका सही आंसर है प्रोटीयोलाइटिक। अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न, हरे रसीले चारे में कितने प्रतिशत नमी होती है? तो दोस्तों, हरे रसीले चारे में नमी की मात्रा होती है वो है 80 से 90%। दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न, साइलेज में कितने प्रतिशत नमी होती है? तो दोस्तों, साइलेज में नमी की मात्रा होती है वो है 70%। दोस्तों, छठवां प्रश्न देखते हैं कि भारत में कितने प्रतिशत बीमारियां पानी द्वारा फैलती हैं? तो दोस्तों, भारत में लगभग 65% बीमारियां पानी द्वारा फैलती हैं, जो प्रदूषित पानी के कारण फैलती हैं। सातवां प्रश्न देखते हैं कि भारत की कितने प्रतिशत आबादी सुरक्षित पानी से वंचित है? तो दोस्तों, भारत की लगभग 60% आबादी इसको स्वच्छ यानी सुरक्षित पानी से वंचित है। दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है कि विश्व पशु कल्याण दिवस कब मनाया जाता है? द वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे इज सेलिब्रेट। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है 4 अक्टूबर। तो दोस्तों, विश्व पशु कल्याण दिवस मनाया जाता है वो 4 अक्टूबर को मनाया जाता है। दोस्तों, 9वां प्रश्न देखते हैं कि जुगाली करने वाले पशुओं की लार में कौन सा एंजाइम नहीं पाया जाता है? तो दोस्तों, इसमें पूछा गया है कि कौन सा एंजाइम नहीं पाया जाता है। तो दोस्तों, इसमें टालिन नहीं पाया जाता है। दोस्तों, 10वां प्रश्न है कि पशुओं में कितनी जोड़ी लाल ग्रंथियाँ पाई जाती हैं? तो दोस्तों, इसमें पाई जाती हैं 3 जोड़ी यानी 3 पेयर पाई जाती हैं लाल ग्रंथियाँ। दोस्तों, जुगाली करने वाले पशुओं को यूरिया देने से क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों, 11वां प्रश्न है कि व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ गिविंग यूरिया टू रोमिनेंट एनिमल? तो दोस्तों, इसका प्रभाव पड़ता है कि अमोनिया बनने से कीड़े मर जाते हैं। दोस्तों, यूरिया देने से जो अमोनिया बनता है उससे पेट के अंदर के कीड़े मर जाते हैं। दोस्तों, 12वां प्रश्न है कि सपेटा दूध का रंग कैसा होता है? दोस्तों, इसका रंग होता है हल्का नीला। तो दोस्तों, इसका आंसर है हल्का नीला यानी लाइट ब्लू कलर। दोस्तों, 13वां प्रश्न है कि दूध का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? तो दोस्तों, दूध का अपेक्षित घनत्व होता है 1.028 से 1.030। तो दोस्तों, ये पूछा गया है गाय के अपेक्षित घनत्व का। अब भैंस का अगला प्रश्न है कि 14वां प्रश्न कि भैंस के दूध का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? दोस्तों, इसका सही आंसर है 1.30 से 1.037। तो दोस्तों, गाय का अपेक्षित घनत्व होता है वो थोड़ा कम होता है भैंस के दूध की तुलना में। दोस्तों, 15वां प्रश्न है कि सपेटा दूध का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? तो दोस्तों, सपेटा दूध का अपेक्षित घनत्व होता है 1.035 से 1.037। दोस्तों, 16वां प्रश्न है कि दूध में विकसित अम्लता किसके कारण होती है? तो दोस्तों, दूध में जो अम्लता होती है वो लैक्टिक अम्ल के कारण होती है। दोस्तों, 17वां प्रश्न है कि प्राकृतिक अम्लता किसके कारण होती है? तो दोस्तों, दूध में प्राकृतिक अम्लता होती है वो साइट्रेट या CO2 के कारण होती है। दोस्तों, 18वां प्रश्न है कि गाय के दूध का pH मान कितना है? तो दोस्तों, गाय के दूध का pH मान होता है वो 6.4 से 6.6 होता है। 19वां प्रश्न है भैंस के दूध का pH मान कितना होता है? तो दोस्तों, भैंस के दूध का pH मान होता है वो 6.7 से 6.8 होता है। तो दोस्तों, 20वां प्रश्न है कि किसका दूध क्षय रोग जीवाणु प्रतिरोधी है? तो दोस्तों, हुज मिल्क ट्यूबरक्लोसिस एज बैक्टीरियल। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है बकरी। अगला प्रश्न देखते हैं। 21वां प्रश्न कि दूध की अपेक्षा खीस में कितना प्रतिशत ग्लोबुलिन पाया जाता है? तो दोस्तों, दूध की अपेक्षा खीस में 12 गुना
ग्लोब्यूलिन पाया जाता है। दोस्तों 22वां प्रश्न है कि दूध को गर्म करने पर pH क्यों बढ़ जाता है। तो दोस्तों दूध को गर्म करने पर CO2 गैस निकल जाती है, जिसके कारण उसका pH मान बढ़ जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं 23वां प्रश्न कि क्रीम निकालने के लिए दूध का तापमान कितना रखते हैं। तो दोस्तों दूध से क्रीम निकालने के लिए 100 डिग्री फ़ारेनहाइट दूध का तापमान रखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं 24वां प्रश्न कि पशुओं का टीकाकरण कब करना अनिवार्य है। तो दोस्तों पशु का टीकाकरण करना चाहिए, वो बरसात से पहले उनका टीकाकरण करना चाहिए। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा और दोस्तों इसका मैं अगला पार्ट भी लेके आऊँगा, जिसके लिए आप मेरे चैनल एग्रीकल्चर की दुनिया को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।